जय हिंद भाई लोग। आरआरबी रेलवे की तरफ से एनटीपीसी 10+2 लेवल का न्यू वैकेंसी आ चुकी है और 20 अक्टूबर तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। और इस वैकेंसी का पूरा डिटेल जानने के लिए आप हमारे वीडियो में बने रहें ताकि यह वीडियो आपके लिए मददगार साबित हो। देखिए, एप्लीकेशन आपका स्टार्ट हो रहा है 21/9 से स्टार्ट है, ऑनलाइन हो रहा है और 20 अक्टूबर तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे 20/10/2024 से। फीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का 500 रुपये लगने वाला है। एससी एसटी पीएच 250 का रुपये लगने वाला है। ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए 250 रुपया। और आफ्टर अपीयर द स्टेज फर्स्ट एग्ज़ाम आप दे देंगे तो यूआर ओबीसी ईडब्ल्यूएस का जो फीस है 400 रुपया रिफंड हो जाएगा। एससी एसटी पीएच फीमेल का रिफंड 250 रुपये पूरा हो जाएगा। और यहाँ पे पूरा डिटेल देखिए क्या दिया हुआ है। रेलवे एनटीपीसी 10+2। एज की बात करें तो मिनिमम एज आपका 18 साल लग रहा है, इसमें मैक्सिमम 33 साल लग रहा है। और एज जो है छूट मिलती रहेगी कैटेगरी के हिसाब से, भारत सरकार के रूल के हिसाब से। और डिटेल जानने के लिए यहाँ पे दिया गया है एलिजिबिलिटी कि कौन सा योग्यता आपका लगने वाला है फॉर्म भरने के लिए। कमर्शियल कम टिकट कलेक्टर 10+2 जो 2022 पोस्ट है। 10+2 इंटरमीडिएट पास एनी एग्ज़ाम बोर्ड, भारत सरकार के किसी भी राज्य से। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस 50% मार्क के साथ पास होना चाहिए। और ट्रेन क्लर्क जो है 72 सीटें हैं इसमें भी आपका 50% मार्क के साथ 10+2 एग्ज़ाम पास होना चाहिए। अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट 361 पोस्ट हैं, इसमें आपका 10+2 पास होना चाहिए भारत सरकार के किसी भी राज्य से। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का 50% के साथ पास होना चाहिए। जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का 990 सीट हैं, इसमें भी आपका 10+2 मांगा गया है 50% मार्क के साथ। और इंग्लिश 30% प्रति मिनट आपका वर्ड है टाइपिंग आना चाहिए। हिंदी जो है 25 वर्ड प्रति मिनट होना चाहिए। और देखिए जोन वाइज इसमें आपका सीट बांटा गया है, तो आप लोग पूरी डिटेल यहाँ पर देख लेंगे कि जोन में कितना सीटें हैं। और फार्म भरते वक्त आप लोग सावधानी बरतेंगे।